बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। 2025 की फर्स्ट स्नो जो वर्जीनिया में हुई, स्टॉर्म आ गया था। बहुत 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 ज़्यादा स्नो हुई। हमने ये पूरा दिन कैसे गुजारा आपको पूरी वीडियो दिखाते हैं। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और कमेंट लाजमी कीजिए। पूरी वीडियो सिर्फ म्यूज़िक है और स्नो के डिफरेंट मैंने व्यूज़ लिए हुए हैं। तो ये सुबह का आगाज़ हुआ 5:30 बजे। तो ये पूरी स्टेयर्स के ऊपर से स्नो हटाई और आगे से भी आप देखते जाइए। और हमने सूप भी बनाया और हमने फ़िश भी बनाई और साथ साथ आप ये वीडियो देखिए। इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। स्नो डे किस तरह हमने घर में एंजॉय किया और बाहर के क्या हालात थे, किस तरह हम लोगों ने ये कार साफ़ की, उसके ऊपर से स्नो हटाई, सब कुछ। प्लीज़ पूरी वीडियो देखिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू। और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ये चैनल की वीडियो को शेयर कीजिएगा।